जब दवाई बनी जानलेवा, पिता जो न्याय के लिए कूड़े में भी ढूंढ रहे हैं सबूत। क्या आप सोच सकते हैं कि एक खांसी का सिरप किसी बच्चे की जान ले सकता है? मध्य प्रदेश में ऐसा ही कुछ हुआ है। दो पिता नीलकेश धुर्वे और कैलाश यादव अपने बच्चों को खोने के दर्द से टूटे हैं। उनका दावा है कि कोल्ड्रीफा नामक खांसी का सिरप, जिससे पहले ही 17 बच्चों की मौत हो चुकी है, उनके बच्चों की मौत का भी कारण है। नीलकेश ने अपने 2 साल के बेटे निहाल की दवा का पर्चा। ऐसी और अपडेट के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।